वेलकम बैक टू योर चैनल। देखो हमारे पास कितने सारे बलून हैं। वाह, ये है ब्लू, ये है पिंक और ये है येलो, ये है रेड। तो चलो अब हम इन्हें फोड़ के देखते हैं। अरे ये तो नहीं वाह, ये देखो, वाह ये तो वाटर बलून है। वाह देखो फिर से देखते हैं। ओह वाह, इसमें हमें क्या मिला? वाह ये तो एक राइनो है। वाह ये तो वाटर बलून से निकला है। वाह चलो अब हम इसे यहाँ रख देते हैं। अब हम लेते हैं हमारा अगला बलून। ओह वाह ये तो येलो कलर है। देखते हैं येलो कलर में हमें क्या मिलता है। ओह वाह देखो फिर से देखते हैं। वाह ये तो वाटर बलून है। वाह चलो फिर से फोड़ते हैं। ओह वाह ये देखो, ये है पांडा। वाह देखो कितना क्यूट है ये पांडा। ये है वाइट और ब्लैक कलर का पांडा। अब लेते हैं हमारा अगला बलून। ये है ऑरेंज कलर। ओह वाह ये इसमें हमें क्या मिला? चलो फिर से देखते हैं, रिवर्स कर कर देखते हैं इसे। वाह चलो अब हम इसे फिर से फोड़ते हैं। वाह ये तो एक टाइगर है। वाह देखो वाटर बलून में हमें टाइगर मिला है। वाह ये देखो, देखो ये कितना प्यारा लग रहा है। चलो इसे रख देते हैं। अब लेते हैं हमारा अगला बलून। अब इस बलून में देखते हैं हमें क्या मिलता है। अरे ये नहीं फूट रहा है। अरे ओह वाह ये फूट गया। चलो फिर से देखते हैं। ओह वाह इसमें हमें एक वुल्फ मिला है। वाह चलो अब लेते हैं हमारा अगला बलून। ये है पिंक। गेस करो हमें इसमें क्या मिलेगा। चलो देखते हैं। ओह वाह चलो फिर से देखते हैं इसे। चलो अब फिर से फोड़ते हैं। ओह वाह ये देखो, इसमें हमें चीता मिला है। वाह ये है येलो कलर। वाह चलो इसे रख देते हैं यहाँ और लेते हैं हमारा अगला बलून। ये है ब्लू कलर का बलून। देखते हैं हमें ब्लू कलर में क्या मिलता है। ओह वाह चलो फिर से देखते हैं। चलो फिर से फोड़ते हैं इसे। ओह वाह ये तो एक बेर है, भालू। वाह वाटर बलून से हमें भालू मिला। वाह देखो हमें कितने सारे एनिमल्स मिले हैं। वाह ये है वुल्फ, ये है पांडा, ये है राइनो और ये है टाइगर, ये है भालू, ये है चीता। तो चलो बच्चों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। बाय।